हाय फ्रेंड्स, वेज तड़का में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पेढ़ा। इसके लिए हमें चाहिए दूध, मिल्क पाउडर, कंडेंस्ड मिल्क, इलायची पाउडर, शुगर पाउडर। दूध में हमने केसर मिक्स किया है और घी। सबसे पहले हम बाउल में मिल्क पाउडर लेंगे। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। और इसे मिक्स करेंगे। हमें ये ज़्यादा पतला नहीं बनाना है और ज़्यादा थिक भी नहीं बनाना है। आप देख सकते हैं इस तरह से हमें कंसिस्टेंसी रखनी है बैटर की। अब हम पहले कढ़ाई में घी डालेंगे। अब हम उसमें कंडेंस्ड मिल्क डालेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर का बैटर। इसको अच्छे से मिक्स करके लेंगे। जब तक ये थिक नहीं हो जाता तब तक हमें ऐसे चलाते रहना है। हम इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे केसर वाला दूध। अब हम इसमें ऐड करेंगे शुगर पाउडर। आपके टेस्ट अकॉर्डिंग आप शुगर पाउडर डाल सकते हैं, क्योंकि कंडेंस्ड मिल्क में भी शुगर होता है और मिल्क पाउडर भी मीठा होता है। इलायची पाउडर ऐड करेंगे। ये जब तक थिक नहीं बन जाता तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। इसे और थोड़ा सा थिक होने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसे हम और 5 मिनट तक ऐसे चलाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये ऑयल को जरा भी चिपक नहीं रहा है, मतलब ये हो गया है। इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे और ठंडा होने के लिए रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा पेड़ा रेडी है। इसे हमने पिस्ता से गार्निश किया है। हमने इसमें खोया का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। बस मिल्क पाउडर और कंडेंस्ड मिल्क से इतना अच्छा पेड़ा बन गया है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू।